नंबर 1, कंगारू पीछे नहीं चल सकते क्योंकि उनकी पूंछ उन्हें संतुलन देती है। नंबर 2, पांडा का मुख्य भोजन बांस होता है और वे दिन में 12 घंटे से ज्यादा इसे खाते रहते हैं। नंबर 3, गिद्ध बिना पंख हिलाए लंबी दूरी तक उड़ सकते हैं क्योंकि उनके पंख हवा में तैरने के लिए बने होते हैं। नंबर 4, चींटियां अपने वजन से 50 गुना ज्यादा वजन उठा सकती हैं। नंबर 5, ऊंट बिना पानी पिए 15 दिनों तक जीवित रह सकते हैं क्योंकि वे अपनी चर्बी में पानी जमा करते हैं।